अस्सलामुअलैकुम। आज जो रेसिपी मैं लेकर आ रही हूँ आप लोग के लिए, उसका सबको शिद्दत से इंतज़ार होता है और वो है आम का अचार यानी केरी का अचार। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने 1 किलो केरी ली है और इसमें से एक केरी में से मैंने 4 पीस करे। पहले इसको साबुत जो केरी थी उसको धो लिया था, धोने के बाद फिर मैंने इसके पीस किए हैं। यानी पानी ज़रा सा भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल खुश्क करके इसके पीस करिएगा। आप खुद भी कर सकते हैं, ये बाज़ार से करवा लें। और ये जो केरी है मैंने ये ना खट्टी होती है ना ज़्यादा मीठी होती है। मैं इस तरह की केरी का बनाती हूँ कि वो बहुत खट्टी ना हो, वरना पूरा अचार खट्टा हो जाता है। ठीक है, ये तकरीबन 1 किलो के करीब है। अब मैं इसमें तकरीबन 3 टेबल स्पून नमक डाल रही हूँ और हम बाद में भी डालेंगे इसमें नमक। और ये हल्दी है, हल्दी भी मैं इसमें 3 टेबल स्पून डाल रही हूँ बस। इसके बाद इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये 1 किलो है। इसको मिक्स करने के बाद मैं इसको 1 दिन के लिए ऐसी तरह बंद करके इसको छोड़ दूँगी, इसको कवर कर दूँगी। इसको आप 3 घंटे के बाद भी बना सकते हैं, इसको आप 5 घंटे के बाद भी बना सकते हैं, लेकिन मैं जो है इसको 1 दिन के लिए इसी तरह रख दूँगी। इसमें से पानी काफ़ी निकलेगा, फिर हम बनाना स्टार्ट करेंगे। अब इसको हम कवर करके रख देते हैं 1 दिन के लिए। 1 दिन के बाद बाकी हम इसमें चीज़ें शामिल करेंगे। एक दिन के बाद ये हमारी केरी जो है बिल्कुल रेडी है। तकरीबन 1 दिन हो गया इसको। अब मैं इसमें आगे की चीज़ें डालती हूँ, आपके सामने डालूँगी। देखिए इसमें कितना पानी निकला है। चाहे तो पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डाल रही। डालना चाहें तो डाल सकते हैं। ये मैं तकरीबन 4 टेबल स्पून ये कुटा धनिया, इसको मैंने हल्का सा भुना था और इसको कूट लिया था, ये हम डालेंगे। इसके बाद ये तकरीबन 15 ग्राम मेथी दाना है, इसको भी मैंने हल्का सा भुना था, भून के इसको हल्का सा कूट लिया था या ग्राइंडर कर लें मोटा मोटा। 15 ग्राम है तकरीबन। इसके बाद ये राई है, ये 30 ग्राम है। राई को भी मैंने, राई को भूनना नहीं है, राई को ऐसे ही मैंने जो है ग्राइंडर कर लिया था। ये 30 ग्राम है। ये लाल पिसी मिर्चें तकरीबन 2 टेबल स्पून है। एक कुटी लाल मिर्चें, ये भी 2 टेबल स्पून है। ये हल्दी है, हल्दी हमने पहले भी डाली है। ये तकरीबन 30 ग्राम सौंफ है, इसको मैंने हल्का सा भुना था। हल्का सा भूनने के बाद इसको मोटा मोटा ग्राइंडर कर लिया था। ये कूट भी सकते हैं, आप कूटेंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। ये तकरीबन 30 ग्राम था। ये कलौंजी है 2 टेबल स्पून। ये मोटी लाल मिर्चें हैं, ये भी तकरीबन 20-25 दाने हैं। ये कश्मीरी लाल मिर्चें, ये 2 टेबल स्पून मैंने भर भर के लिए कश्मीरी पिसी हुई लाल मिर्चें। अच्छा, इसमें जो है कश्मीरी साबुत मिर्च भी मैं डालूँगी, वो मुझे अभी मिली नहीं क्योंकि मार्केट खुली नहीं है, वो भी मैं इसमें बाद में डालूँगी। और ये तकरीबन 2 टेबल स्पून मैंने नमक पहले भी इसमें था, इसलिए नमक हमने कम डाला है। अब मैं इसमें थोड़ा, ये आधा किलो मैंने सरसों का तेल लिया है, इसको मैंने अच्छे से पका लिया था और ठंडा कर लिया था। ठंडा करने के बाद मैं इसमें थोड़ा डालूँगी, बाकी फिर बर्नी में डालूँगी। अब मैं मिक्स करके आपको दिखाती हूँ। इसको हम सब अच्छी तरह से मसाला मिक्स करेंगे। बनाइएगा ज़रूर, बहुत मज़ेदार बनेगा ये। आप लोग भी सोच रहे होंगे मैं रमज़ान में अचार डाल ली हूँ, क्योंकि रमज़ान में ही ज़ाहिर है केरी आई है तो रमज़ान में ही डालना पड़ेगा। और दूसरी वजह इसकी ये है कि इसको ताकि मैं रख दूँ आराम से, सबका रोज़ा होगा और ये अच्छे से गल जाएगा। अब मैं इसको, ये आपको दिखाने के लिए मैं ज़रा खूबसूरत सी बर्नी है इसलिए मैं इसमें रख रही हूँ। बाकी जो है वो मैं दूसरी बर्नी में रखूँगी। ये मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए इसमें ज़रा खूबसूरत सी लग रही है मुझे। इसमें मैं पहले थोड़ा सा तेल में डालूँगी। बताना मैं आपको चाह रही हूँ कि इसमें अगर आप लहसुन छिलकर डालना चाहते हैं तो वो भी आप डाल सकते हैं। मैंने इसलिए नहीं डाला कि फिर वो लहसुन का अचार होता है, ये हम सिर्फ केरी का अचार बना रहे हैं, इसलिए मैंने इसमें लहसुन नहीं डाला। आप लोग डालना चाहें तो डाल सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है।
हमारा अचार बिल्कुल रेडी, बिल्कुल तैयार है। और ये इसमें ऑयल ऊपर आ गया है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन मुझे इसमें ऑयल थोड़ा सा कम लग रहा है, इसमें मैं और ला के डालूँगी, ठीक है। लेकिन ये बिल्कुल ठीक है, इसमें ऊपर आया हुआ है, देखें आप, बिल्कुल ठीक है, रेडी है ये। इसमें बस थोड़ा सा ऑयल और डलेगा इसमें बस, बाकी हमारा अचार तैयार है। अब इसको धूप में बंद करके रख दीजिएगा, 15 दिन तक रखिएगा आप, बहुत अच्छे से ये गल जाएगा, बहुत मज़ेदार होगा। ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा कि कैसा बना आप लोग का अचार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।